हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे 1000 बॉयलर मुर्गियों को पालने में लगने वाले खर्च और होने वाले कमाई के बारे में। सबसे पहले खर्च की बात करते हैं। 1000 चूजों की कीमत करीब 35,000 रूपए, दाने फीड का खर्च 80,000 रूपए, दवाई और टीकाकरण का खर्च 5,000 रूपए, बिजली पानी और मजदूरी 10,000 रूपए, कुल खर्च होता है लगभग 1,30,000 रूपए। अब बात करते हैं कमाई की। 1000 मुर्गे 40 से 45 दिन में तैयार हो जाते हैं। एक मुर्गा करीब 2 किलो का होता है। बाजार में 1 किलो का भाव मान लें 100 रुपया, तो एक मुर्गा बिकेगा 200 रुपए में। 1000 मुर्गे की कुल बिक्री 2 लाख रुपए। तो सीधी बात है, कमाई 2 लाख माइनस 1,30,000, तो हमारा जो टोटल